ਇਤਿਹਾਸ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਘਰ ਨੇ ਇੱਟਾਂ ਦਾ ਬਾਹਰੋਂ ਸ਼ੋਰ ਆਇਆ ਕਈ ਲੜਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਗਿਆ ਮਤਲਬ ਯੂਨਿਸ ਦੌੜਾਂ ਗਿਆ ਅਤੇ ਯੂਨਿਸ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਵੱਜ ਚੁੱਕੀ ਸੀ, ਇਮਰਾਨ ਨੇ ਮਾਰੀ ਉਹਨੂੰ ਗੋਲੀ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਖੱਪ ਪੈ ਗਈ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਖੱਪ ਪੈ ਗਈ, ਮੇਰੀ ਤਬੀਅਤ ਖਰਾਬ ਸੀ। ਜਬ ਵਹਾਂ ਗਏ ਨਾ ਕਚਹਿਰੀ ਤੋ ਯੇ ਵਕੀਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਤਾਇਆ ਕਿ ਉਸਨੇ ਉਸ ਦਿਨ ਯਾਸਰ ਨੇ ਦਾਇਰ ਕੀ ਹੋਈ ਥੀ ਇਸਕੇ ਗਵਾਹ ਥਾ ਉਸਕੀ ਕਿਆ ਕਹਤੇ ਹੈ ਤਲਾਕ ਮੇਂ, ਉਸਨੇ ਹਮੇਂ ਵਕੀਲ ਨੇ ਬਤਾਇਆ, ਕਾਗਜ਼ ਵੀ ਦਿਖਾਏ ਉਸਨੇ, ਫਿਰ ਹਮੇਂ ਪਤਾ ਚਲਾ ਕਿ ਯੇ ਮਸਲਾ ਹੈ, ਅਸਲ ਬਾਤ ਯੇ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਕੋ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀ ਕੋਈ ਬਾਤ ਵੀ, ਬਸ ਜੋ ਕਹੀ ਜਾ ਰਹੇ ਤੇ ਵੈਸੇ ਹੀ ਬਤਾਈ ਜਾ ਰਹੇ ਤੇ, ਜੋ ਜੈਸੇ ਕਹੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵੈਸੇ ਬਤਾਈ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਜੂਨੀਅਰ ਦਾ ਅਤੇ ਯਾਸਰ ਦਾ ਵੱਡਾ ਭਾਈ ਬੋਲ ਰਿਹਾ, ਮੇਰੀ ਬੇਗਮ, ਮੈਂ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਸਾਂ, ਮੇਰੀ ਬੇਗਮ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਜੀ ਯਾਸਰ ਹੁਣਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ ਨੇ। ਮੈਂ ਹੋਸਪਿਟਲ ਗਿਆ ਅਤੇ ਜਾਂਦੇ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਸਿਸਟਰ ਅਤੇ ਮੋਟਾ ਮਿਲਿਆ ਉੱਥੇ ਅੱਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਦੋਵੇਂ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਹੀ, ਇਮਰਾਨ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਭਰਾ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਅੱਬੂ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਾਰਿਆ ਪਹਿਲੇ ਯਾਸਰ ਨੂੰ, ਫਿਰ ਫਾਇਰਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਯੂਨਸ ਦੇ ਦਿਲ 'ਤੇ ਲੱਗੀ ਗੋਲੀ, ਯਾਸਰ ਦੇ 5-6 ਫੈਲ ਲੱਗੇ ਨੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਮਰ ਗਏ। ਅਤੇ ਇਹਨੇ ਬਾਅਦ 'ਚ ਇੱਕ ਮੁੰਡਾ ਸੁਲੇਮਾਨ, ਉਹਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਖਲੋ ਕੇ ਉੱਤੇ ਫਾਇਰ ਮਾਰ ਕੇ ਆਇਆ, ਬੜੇ ਭਲਵਾਨ ਬਣਦੇ ਸੀ ਇਹ ਹੈ ਉਹ ਇੰਜ। ਉਸ ਤੋਂ ਦੋ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਭਰਜਾਈ ਤੱਕ ਭਟੂਰੇ ਖਾਨ ਜੀ, ਉਹ ਵੀ ਇਮਰਾਨ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਕੇ ਜੀ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰੀਦਾ, ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਅੱਗੋਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਨਾ ਹੀ ਮਾਰਨਾ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਲਓ। ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਉਹ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਲੜਕੀ ਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਦੀ ਤਲਾਕ ਦਾ ਕੋਈ ਰੌਲਾ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਤਲਾਕ 'ਚ ਅਗਵਾਈ ਬਣਿਆ, ਜਾਣੀ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਤਲਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਉਹਦਾ ਗਵਾਹ ਬਣਿਆ ਸੀ ਯਾਸਰ ਦੇ, ਉਹਦੀ ਇਮਰਾਨ ਦੀ ਬੀਵੀ 'ਚ, ਵੈਸੇ ਕੀੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਮਾਰਿਆ। ਯੂਨਸ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਯੂਨਸ ਅੱਗੋਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਇਮਰਾਨ ਭਾਈ ਨਾ ਕਰੋ ਨਾ ਕਰੋ, ਉਹਨੇ ਯੂਨਸ ਵੱਲ ਵੀ ਗੋਲੀ ਲੋਕ ਦਾ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਗੋਲੀ ਮਾਰਤੀ ਉਹਨੇ। ਮੈਂ ਯਾਸਰ ਦਾ ਬੜਾ ਭਾਈ ਹੂੰ ਔਰ ਯੂਨਸ ਕਾ ਛੋਟਾ ਭਾਈ ਹੂੰ, ਤੋ ਪਹਿਲੇ ਕਾਲ ਆਈ ਹੈ ਤੋ ਲੜਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਫੋਨ ਆਇਆ ਯਾਸਰ ਦਾ ਸਿਰ ਫਾੜ ਦਿਆ ਇਮਰਾਨ ਨੇ, ਤੋ ਭਾ ਕੇ ਮੌਕੇ ਪਏ ਹਾਂ, 5-6 ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਤੋ ਜ਼ਮੀਨ ਪਰ ਲੇਟੇ ਉਹਦੇ ਫਾਇਰ ਲੱਗ ਚੁੱਕੇ ਹੋਏ ਤੇ ਇਹ ਭਾ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਇਮਰਾਨ, ਤੋ ਫਟਾਫਟ ਉਠਾ ਕੇ ਹੋਸਪਿਟਲ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਹਾਂ, ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਨਾ ਉਨਕੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਫਿਰ ਘਰ ਆਇਆ ਦੇਖਿਆ ਉਹਨੇ, ਫਿਰ ਬਾਤਚੀਤ ਕੀ ਹੈ, ਰਿਪੋਰਟ ਕਰਵਾਈ ਆ ਪੁਲਿਸ ਨੇ, ਰਿਪੋਰਟ ਵੀ 780 ਲੱਗੀ, ਉਹ ਵਾਈਫਾਇਰ ਕਰਦੇ 780 ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, 780 ਉਹਨੇ ਲਗਾਈ, 13 ਦਿਨ ਕਾ ਉਹਨੇ ਰਿਮਾਂਡ ਪੂਰਾ ਕਰਕੇ ਜੇਲ੍ਹ ਛੋੜਿਆ ਹੈ। ਹਮ ਚਾਹਤੇ ਹੈ ਕਿ ਯੇ ਇਨਕੋ ਸਖਤ ਸੇ ਸਖਤ ਸਜ਼ਾ ਦੀ ਜਾਏ, 780 ਲਗਾਈ ਜਾਏ ਇਨਪੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਔਰ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕੋਈ ਕਾਮ ਨਹੀਂ ਕੀਆ, ਔਰ ਹਮ ਇਸਕੀ ਤਫਤੀਸ਼ ਵੀ ਚੇਂਜ ਕਰਵਾਉਣਾ ਚਾਹਤੇ ਹੈ, ਹਮ CIA ਤਫਤੀਸ਼ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹਤੇ ਹੈ ਇਸਕੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਐਸਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਆ, ਸਭ ਨੇ ਪੈਸੇ ਖਾ ਲਏ ਹੋਏ ਹੈ, ਸਾਫ਼ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਉਹਨੇ ਰਿਕਸ਼ੇ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਸੱਤਾ ਲੈ ਕੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਮੁੜ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਸੀ ਜੋ ਦਿੱਤਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਲੈ ਨੇ ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਗਏ, ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਵੀ ਨਾ ਕੋਈ ਸਾਮਾਨ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਰਿਮਾਂਡ 'ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ, ਮੈਂ ਮਨ ਆਊਂਗਾ ਰੱਖ ਕੇ ਤੈਨੂੰ 13 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਛੱਡਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਜੇਲ੍ਹ ਛੱਡਾਂ ਨੇ। ਯੇ ਯਾਸਰ ਜੋ ਥਾ ਵੋ ਰਿਕਸ਼ਾ ਚਲਾਤਾ ਥਾ ਔਰ ਵੋ ਪਠੂਰੇ ਕੋ ਕਾਮ ਕਰਤਾ ਥਾ, ਜਬ ਜਹਾਂ ਆਰਡਰ ਹੋਤਾ ਥਾ ਵੋ ਨਾ ਰਿਕਸ਼ੇ ਪੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਤਾ ਥਾ, ਔਰ ਯਹੀ ਬਸ ਇਨਕੀ ਆਪਸ ਮੇਂ ਦੋਸਤੀ ਹੋ ਗਈ, ਘਰ ਮੇਂ ਕੋਈ ਲੜਾਈ ਝਗੜਾ ਹੋਤਾ ਥਾ ਤੋ ਇਸਕੋ ਬੁਲਾਤੇ ਥਾ, ਯਾਸਰ ਕੋ ਕਿ ਹਮਾਰੀ ਸੁਲਾਹ ਕਰਵਾ ਦੋ ਜਾਂ ਕੁਛ ਵੀ, ਐਸੇ ਬਸ ਯਹੀ ਕਰਤੇ ਥੇ, ਔਰ ਐਸੇ ਹੀ ਨਾ ਆਪਸ ਮੇਂ ਇਨਕਾ ਕੋਈ ਹੋ ਗਿਆ ਮਸਲਾ ਲੜਾਈ ਵਗੈਰਾ ਕੋਈ। ਯਾਸਰ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਤਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਸਕੋ ਯਹੀ ਕਹਤਾ ਥਾ, ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਘਰ ਦੇਖ, ਤੇਰੇ 3 ਬੱਚੇ ਹੈ, ਤੇਰੇ 3 ਬੱਚੇ ਹੈ, ਤੇਰੀ 2 ਬੇਟੀਆਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀਆਂ ਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਰਬਾਦ ਨਾ ਕਰ, ਵੋ ਕਹਤਾ ਥਾ। ਬਸ ਦੂਸਰੀ ਔਰਤ ਨੇ ਉਸਕੋ ਇਤਨਾ ਪਾਗਲ ਕੀਆ ਹੁਆ ਥਾ, ਮਾਨ ਜਾਤਾ ਥਾ, ਇਸਨੇ ਡਿਵੋਰਸ ਵੀ ਉਸ ਔਰਤ ਕੋ ਦੇ ਦੀ ਥੀ, 100 ਰੁਪਏ ਵਾਲਾ ਸਟਾਮ ਲੈ ਕੇ ਉਸ ਪੇ ਇਸਨੇ ਡਿਵੋਰਸ ਉਸ ਔਰਤ ਕੋ ਦੇ ਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸਕਾ 5 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਹੱਕ ਮੈਂ ਲਿਖਾ ਹੁਆ ਥਾ, ਕਹਤਾ ਥਾ ਮੈਂ 5 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਕਹਾਂ ਸੇ ਦੂੰ, ਅਗਰ ਮੈਂ ਡਿਵੋਰਸ ਦੂੰਗਾ ਤੋ ਮੁਝੇ 5 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੇਣਾ ਪੜੇਗਾ, ਫਿਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੌਣ ਕੌਣ ਆਦਮੀ ਪੜੇ ਹੈ, ਤੋ 100 ਰੁਪਏ ਵਾਲੇ ਸਟਾਮ ਪੇ ਇਸਨੇ ਡਿਵੋਰਸ ਦੇ ਦੀ। ਮੇਰੇ ਪਾਸ 11 ਸਾਲਾਂ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਨਾ 1.5-2 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਮੈਨੇ ਜੋੜਾ ਥਾ, ਮੇਰੇ ਬੋਂਡ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਥੇ, ਤੋ ਇਸਨੇ ਮੇਰੇ ਹਰ ਔਰਤ ਕੀ ਯਹੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਨਾ ਵੋ ਆਪਣਾ ਘਰ ਬਸਾਏ, ਮੈਨੇ ਕਹਾ ਆਪ ਯੇ ਲੈ ਲਓ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਸ ਔਰਤ ਕੋ ਦੇ ਦਿਓ, ਵੋ ਔਰਤ ਕੇ ਸਾਥ ਇਸਕੀ ਡੀਲ 2 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਤੇ ਹੋ ਗਈ ਥੀ, 2 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਉਸ ਔਰਤ ਕੋ ਦੇ ਕੇ ਇਸਨੇ ਤਲਾਕ ਦੇ ਦੀ, ਤਲਾਕ ਦੇ ਦੀ, ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਵੋ ਪੇਪਰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ,
100 रुपये वाला जो स्टाम्प था, कहता ये देखो तलाक हो गई है किरण। मैंने कहा ठीक है। फिर उसके बड़े बहनोई का फोन आ गया, वो कहता वो एले तशी है ना, वो कहते हैं हमारे में ऐसे तलाक नहीं होती, हमारे में कुछ पढ़ा जाता है फिर तलाक होती है। फिर इसने 2 माह के बाद उस औरत को घर ले दिया। फिर वो मुझे फ़ोन कर करके मुझे गाली गलौज देती थी, इतनी गालियाँ देती थी, बहुत ज़्यादा गालियाँ देती थी, मेरे घर आके इतनी गालियाँ देती थी बाज़ार में खड़े हो के। इसको बाज़ार में उसने चुपेड़े भी बहुत ज़्यादा पड़वाई। वो बिल्लू नहीं है बाऊ वारस का बेटा, उसके साथ में पुलिस वाला आया, उसने सारे बाज़ार में इसके मुँह पर 2 थप्पड़ मारे। ठीक है, इसलिए इसने मेरे मुझे कहा नहीं मेरी जान छुड़वा दो, मुझे सारे बाज़ार में चपेड़े पड़ रही हैं, इसलिए इसकी जान छुड़वाई हमने, मैंने इतने पैसे दे के। फिर इतने पैसे देने के बावजूद जो उसी औरत के पास जाता था, 2 महीने के बाद फिर वो हमारी तो तलाक ही नहीं हुई। वो कह रहे हैं ऐसे तलाक थोड़ी होती है। किरण के वालिद का कहना है कि किरण पर तशद्दुद की इंतहा करता था इमरान, दामाद की तरह नहीं रहता था, और इसके साथ साथ उसकी बेटी किरण ने हमेशा ये कोशिश की कि इख्तलाफात को भुलाकर वो अपना घर बसाए, लेकिन शायद इमरान ये नहीं चाहता था। जबकि हमने इसने की ना शादी दूसरी, बस उधर जब का ये ना बस मार कूट मार ऐसे मारता रहता, कभी इधर रखते तरह मैं मारूं तुम्हें, वो हमारे साथ मसाए, वो उन्होंने पकड़ के ना ले गए। मैंने कहा यार कि क्यों बच्चे 2-3 आंदा दी ना लेंदा ते रात ते उन्हें फोन कर देना कुड़ी ने भी अबू मैनू मारता पे आ, असी फिर प्यो पुत्र असी उत्थे जाए फिर इन लाई असी उन्हें ते ऐ करता रहा जो 3 साल हो गया ब्याह ते ऐ करता रहा कुड़ी अपनी बुढ़ी मारता रहा कुड़ता रहा मार कुड़ ना खर्चा ना खुर्चा कुछ भी नहीं रो पाना अगो कहना जाओ जो मर्जी कर लवो जाओ जाके ऑफिसर लै आवो ये है कि गल ऑफिसर के असि गुंडे हाँ अगों गुंड पार्टी करता रही सना रात गई बच्ची अपने बच्चे लैन ते उन्हें जोर दी मारिया इनू बाजार के बीच तो उन्होंने कहा भी है क्यों अगर मुंडे खलोते धड़ वगैरह भी की मामला भी क्यों इन तू मारिया मेरी बीवी हैगी बीवी है तो राह मारना इनू। मैं किरण की वालदा हूँ, मैं यही सच बताऊंगी, जो भी बताऊंगी झूठ क्यों बोलना, जाहिर अल्लाह को जानते नहीं। लेके जाता था तो बस अगले दिन फिर या रात को मार कटाई करनी, फिर फोन करना इसने मुझे, किरण ने भी अम्मी मुझे मार गाली गलौज कर रहा, हमें भी बीच में करता था गाली गलौज, वो चुप कर रहती थी बस, ज़्यादा जब करता था फिर वो मुझे फ़ोन करती थी, मैं भी चली जाती थी, इसके अब्बू भी भाई भी चले जाते थे। हम कहते थे चलो छोड़ दो इमरान, क्या तुमने बिल लगाई हुई घर में, लड़ाई झगड़ा इस तरह, मैं कहा घर नहीं बसते। फिर भी उसने ना उससे बड़ी इल्ज़ाम तराशी कर देना, नहीं ये ऐसे है ये ऐसे है। हमने कहा चलो ठीक है इसकी गलती है ना, हम माफ़ी मांग लेते हैं इसके हिस्से की, हम माफ़ी मांग लेते हैं। पर वो है ये मेरी बेटी बोलती कोई नहीं होती थी, वो बहुत ज़्यादा ना इसको तंग करता था। फिर मैं कहती थी रोटी भी मैंने खुद खाना दे के आना बच्चों को, कि चलो जाहिर है बच्चे हैं छोटे छोटे भूखे नहीं रह सकते, चलो कोई बात नहीं। मैं कहती थी मैं बच्चों को खाना भी दे आती थी सुबह भी दोपहर को भी, जब भी कहना मम्मी कुछ भी नहीं है खाने को, उधर चले जाता था दूसरी बीवी के पास, तो वहाँ सही सही रात रहता था, सुबह आना आके सो जाना, फिर ना खर्चा देना ना कुछ देना। फिर इसने फ़ोन करना मम्मी रोटी दे जाओ बच्चों को कुछ भी। मैंने कहा चलो सही है, मैं रोटी दे आती थी जो भी पका होता था खाना वगैरह, शाम को पकाना जो शाम को दे आना जो भी होना। फिर ज़्यादा करता रहता था, मैं कहती थी चल बेटा तू इधर आ जा 2-4 दिन रह जा, आना है इधर इधर आके। फिर उसने गाली गलौज करनी खड़े होकर दरवाज़ों पर, मुझे भी साथ बोल रहा है, मेरी बेटी को भी बोल रहा है, और चपेड़े मार मार के जा रहा है, और बाज़ारों में खड़े हो के ऐसी ऐसी गाल निकालता था ना कि हम सुन नहीं सकते थे, मोहल्लेदारों को भी पता है कैसी सी गंदी गाल निकालता था, बाजारों में जाके बिस्ती करता था। हमने तो इसने तो 3 साल से मेरे बच्चों को कोई खर्चा नहीं दिया, कोई 1 रुपया, मेरी सिर्फ अम्मी मेरे बच्चों को पाल रही है, इसने 1 रुपया नहीं देता था खर्चा, 1 रुपया भी खर्चा देता हो कोई इसने खर्चा नहीं दिया था। ये नहीं मुझे पता क्या दुश्मनी थी,
वो उसके साथ जाता था, ऑर्डर वगैरह जब इसके होते थे ना, ऑर्डर पे जाता था, उसका रक्षा था, रक्षे पे ऑर्डर वगैरह जाता था, वो इसके साथ ही जाता था क्योंकि मैं इसके साथ खुद काम करवाती थी। रक्षा भी उस दिन का वैसे ही खड़ा हुआ है, हमने भी अपना, मैं रेडी लगाता हूँ दही भल्लों की, ठीक है कि नहीं? चौधरी यूब साहब है, उन्होंने मुझे रेडी लगवा के दी हुई दही भल्लों की, सारा तौबा तौब करके अपनी मेहनत मजदूरी कर रहा हूँ मैं, 2 साल हो गए मैंने बाजार में रेडी लगाई हुई है, रेडी भी मेरी बारी खड़ी हुई है उस दिन की। मेरा बेटा एक रक्षा चलाता था, एक फैक्ट्री काम करता था इधर गुजरों वाले, स्टील के बर्तन बनते ने उत्थे काम करता गुजर वाले, पहले इतने करता उसे चले गए इतने, तो मेरे को ही बैठा मेरे को उठ के गया, एक मिनट च गया बस, कोई दुश्मनी नहीं है जी, तो पहले सौदा सुधा ले जाता रहा या फिर मैं इन्हों की कोई दुश्मनी साढ़े उन्होंने नहीं है, कोई ऐसा मसला नहीं है जी। लेकिन उन्होंने जिन्होंने जाके क्या भी मैं शायद जब गलत की करना पाया, उन्हें उन्होंने भी गोली मार दी। इसको शक करने की ना शुरू से ही बीमारी थी, शुरू से मेरा छोटा सा भांजा है ठीक है उस पर भी शक करता है, अगर मैं अपनी बहनों के साथ हंसी मजाक कर लूँ उस पर भी शक करता है, अब इसकी बहनें आ जाया करती थी ना उस पर भी शक करता था, अपने बाप पे अपने भाई पे इसको शक करने की बीमारी थी, हर किसी पे शक करता था, हर किसी पे शक करता था, उस बेचारे पे भी शक करता था। नहीं मैं कहती थी नहीं वो सिर्फ और सिर्फ मेरा भाई है, ठीक है जरूरी नहीं है हर किसी का गलत रिश्ता ही हो, भाई की हैसियत से भी वो मदद कर सकता है, पर ये हर बात का गलत मतलब लेता था, हर बात का गलत मतलब लेता था। मुझे अभी भी मारने हैं उन्होंने, मेरे पीछे चढ़े हुए हैं, लोगों को कहते फिरते हैं कि हमने इसको पैसे दे के मरवा देना है, अब कोई आके गवाही तो देगा नहीं, आपको पता है इतना बड़ा काम है, बता दिया एक बंदे ने, इतनी उसकी मेहरबानी बहुत है, वो अपने पास से नहीं कह रहा मुझे पता, लेकिन उन्होंने ये कदम उठाना ही उठाना है, मुझे सारा पता है, क्योंकि उनको मेरे से ही खतरा है और किसी से उनको कोई खतरा नहीं है, क्योंकि उनको पता है कि कानून भी सारा ये जानता है, इनको हर चीज़ का पता, अली बे का पता सारा का, तो इस करके वो उसको इसी बात का अफसोस हो रहा है, एक लड़के को जिसको कॉल किया है, मेरे पर रिकॉर्डिंग है, उसको पकड़वाया है, उसको भी इन्होंने पैसे लेके छोड़ दिया, एक रात रखा है, कहते हमने नंबर निकलवाया है मुझे, वो कहता 2 कॉलें आई हैं, वो इसको जो है क्या कहते हैं उसने उसके बाद 30 फोन किए हैं, इतना बड़ा वकुआ करके वो इस बंदे से रास्ता कर रहा है, वो क्यों कर रहा है, कोई इसके साथ प्लानिंग में होगा, इसको कुछ पता होगा तो उसको फ़ोन कर रहा है ना, किसी और को क्यों नहीं फ़ोन किया, इतने दोस्त हैं और मेरे पर रिकॉर्डिंग मौजूद है, दोनों की आवाज़ है, क्लियर आवाज़ आ रही है इनकी, आप सुन सकते हैं ठीक है कि नहीं, उसके बाद आप वीडियो इनसे ले सकते हैं, देख सकते हैं जो लड़के लेके गए हैं, हम तो इनको जानते नहीं, ये दुकान पे चरसे पीते हैं, शराबे पीते हैं, दुकान पे सारा कुछ भी, एक दूसरे को बाप बेटों को गालियां निकाल रहे होते हैं, कोई तो इनको मुँह ही नहीं लगाता पूरे इलाके में, इनको मुँह ही नहीं लगाता कोई, अपने बाप के साथ इतनी बदतमीजी करने लग जाते हैं, गालियां निकालने लग जाते हैं, पूरी दुकान पे तमाशा लगाया होता है। मैं कार लेटिया था, मैं बीमार था, मैं पहुँचना पहुँचना काम हो गया सारा, बड़े दूजे जो यात्र बैठा हुआ अंज पिया सड़क उत्ते, दूजा भी पिया सी, उतो रक्षा लैके लंघ रहा है, उतो उन्होंने पहले दुकान च बाड़ के उन्होंने मारे है, उसके सिर पाटा से पिछले सिर पाटा से उसका सिर पाटा खून वगन लिया, फिर उसे निकल गया, जिन्हें तिना प्यो पुत्रा ने मारे, दोवों भरावान ने भी मारे, प्यो ने भी नाल मारे, प्यो मगरों लाश दिता भी बच के कोई ना जाए, बच के कोई ना जाए, फिर वो मोटरसाइकिल से बह के गया किसी नाल, पुलिस वाले उन्होंने भी नहीं फड़िया, क्योंकि उन्होंने फड़े कौन है, किसी ने कौन नहीं लगे, किसी ने कुछ नहीं किया, मैं 13 दिन रख के छड़ा जेल छड़ा ने, सानू इन्ना तंग किया ना, इन्ना तंग किया जो इन्हें शादी की अकवारा बन के इन्हें अपना ब्याह करवाया, वो कुड़ी इन्हें तलाक दवाइया जाके कचहरी तो अपना अनका ये माँ प्यो नाल गए ने अभियान तैयार होकर गए पता नहीं, कहना तू सैन कर भी मैं कलमा शादी कहनी मैं नहीं करने सैन, उन्होंने चोरी चोरी माँ प्यो ने जाके अनका पढ़ा लिया, रफड़ पे उन्हों का एक दिन नहीं उन्हें सुकून का ना बच्चों का बेचारे का खर्चा, माशाल्लाह 2 बेटियां ने ते एक बेटा एडे एडे है बच्चे, हूँ सारे सिर ते मेरे ते मैं तेरा भी इन्ना कमाना ते मैं ते आप ही रहा ठीक, कला कला बच्चा ही बेचारा वो कमाता है,
ਅਸੀਂ ਅਹੁਦੇ ਸੀਟ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਬਾਲ ਕਿੰਨਾ ਅਕਮਾ ਲਏਗਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਬੋਲਤੇ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਯੇ ਬੋਲਤੇ ਮੇਰੇ ਸ਼ੋਰ, ਇਤਨਾ ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਚੱਲ ਹੀ ਗਿਆ। ਤੋ ਹਮਨੇ ਚੁੱਪ ਰਹਿਣਾ ਕਿ ਚਲੋ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਫਿਰ ਮੈਨੇ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਮਿੰਨਤ ਤਰਲੇ ਕਰਨੀ ਕਿ ਚੱਲ ਜਾ ਛੋੜ ਦੇ, ਚੱਲ ਬੱਚੋਂ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਨਾ ਤੂੰ ਚਲੀ ਜਾ, ਕਿਉਂ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਤੂੰ ਦੇਖ, ਆਪਣਾ ਘਰ ਦੇਖ, ਆਪਣੇ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਦੇਖ, ਤੂੰ ਨਾ ਚਲੀ ਜਾ। ਫਿਰ ਮੈਨੇ ਭੇਜ ਦੇਣਾ, ਫਿਰ ਇੱਕ ਆਧਾ ਦਿਨ ਹੋਣਾ, ਫਿਰ ਵੋ ਤਮਾਸ਼ਾ। ਇਹ ਬਸ ਇਹ 11 ਸਾਲ ਮੈਂ ਨਾ ਇਹ ਕੁਛ ਰਹਾ। ਔਰ ਇਸਕਾ ਸੁਸਰ ਜੋ ਥਾ ਨਾ ਵੋ ਤੋ ਇਤਨੇ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਉਹ ਜ਼ਰਾ ਵੀ ਨਾ ਆਪਣੀ ਬਹੂ ਕੀ ਤੋ ਬਾਤ ਕਰਤੇ ਨਹੀਂ ਥੇ। ਉਹ ਜੋ ਨੰਦੇ ਸੀ ਵੋ ਲੜਨੇ ਯਹਾਂ ਪਰ ਆ ਜਾਂਦੀ ਥੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸ। ਉਸ ਦਿਨ ਵੀ ਲੜਨੇ ਆ ਗਈ ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ ਸਾਥ, ਪਤਾ ਕਿ ਲੜਕੋਂ ਕੋ ਲੈ ਆਈ। ਤੋ ਹਮਨੇ ਕਿਹਾ ਬਹਿਨ ਇਹ ਦੇ ਹਮਾਰੇ ਹੱਥ ਜੁੜੇ ਹੈ, ਤੁਮ ਯਹਾਂ ਸੇ ਜਾਓ, ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਲੜਾਈ ਨਾ ਕਰੋ। ਲੜਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਆ ਜਾਂਦੀ ਥੀ ਵੋ, ਖੁਦ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਕਿਆ ਕਰਤਾ ਥਾ, ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਜ਼ੋਰ ਸਰ ਬੋਲੋ।